स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल रजत भान सिंह तोमर पे। तो दोस्तों सबसे पहले इस चैनल को कर लो सब्सक्राइब। क्यों कर लो? क्योंकि 50,000 सब्सक्राइबर पूरे होने पे ऐसे ही एक डिटेक्टर तो गिव अवे में मिलने वाला है। अब मैं विचार कर रहा हूँ, विचार किस चीज पे? मैंने MX स्पोर्ट देने का कहा था, लेकिन कई लोग बोल रहे हैं सर एक बंदे को ना देके आप 4-5 लोगों को भाई मेटल डिटेक्टर गिव अवे में दे। तो मेरा विचार उस चीज पे चल रहा है। जैसे ही 50,000 सब्सक्राइबर पूरे होंगे, हो सकता है मैं 4-5 लोगों को भी दे दूं। तो ये मेरे ऊपर है, बाकी आपका काम है सब्सक्राइब कर लो और लाइक कर लेना। तो आज का जो वीडियो है वो हम लेके आए हैं बाउंटी हंटर के क्विक सिल्वर के ऊपर। अब ये क्विक सिल्वर है क्या, आप लोग समझते क्या है इस चीज को? चलिए मैं आपको बताता हूँ। ये बाउंटी हंटर का क्विक सिल्वर है जो कि आपको 5 साल की वारंटी के साथ आता है। जैसे आपको पता होगा बाउंटी हंटर का ट्रैकर 4 जो इसका छोटा मॉडल है, यानी कि ये उससे बड़ा मॉडल है। ट्रैकर 4 और क्विक सिल्वर में सिर्फ 2 चीजों का अंतर होता है। सबसे पहला अंतर है इसमें डिजिटल आपको आईडी देखने के लिए मिल जाएगी, यानी कि ये डिजिटल तरीके से आएगा, ना कि आपका मैनुअल, यानी कि बटनों पे नहीं चलेगा। दूसरी बात, इसके अंदर एडवांस फीचर मिलेंगे। ट्रैकर 4 से भी अच्छे फीचर इसके अंदर मिलेंगे। भले 2000 उससे महंगा है, मात्र 2000 महंगा होने के बाद भी डिजिटल स्क्रीन मिल जाती है आपको। इससे हटके आपको इसके अंदर नॉच सिलेक्शन भी मिल जाता है और भी कई सारे फीचर्स आपको देखने मिल जाएंगे। जैसा आप देख सकते हो, मैं आपको बॉक्स पलटा के दिखाता हूँ। ये देखिए, इसमें 5 साल की तो आपकी वारंटी आती है। सबसे पहले भाई 5 साल की वारंटी मतलब एक बार मशीन ले लो तो आप निश्चिंत हो जाओगे। अब यहाँ पे देखिए आप गौर से, इसमें आपको ऑल मेटल मोड मिलेगा, यानी कि जो डिटेक्शन मोड है आपका ऑल मेटल पे भी चलेगा। डिस्क्रिमिनेशन मोड यानी कि आप लोहा भी हटा सकते हो और डिस्क्रिमिनेशन अपना लगा सकते हो। उस डिस्क्रिमिनेशन के अंदर भी आपको काफी सारी चीजें देखने को मिलेंगी, यानी इसके अंदर नॉच भी देखने को मिलेगा। कोई टारगेट अगर आपको बीच में परेशान कर रहा है, मान लो कोई ढक्कन आ गया भाई, अब परेशान कर रहा है, उस साइड पे ढक्कन ही ढक्कन पड़े, क्या करोगे? नॉच आउट कर दो, उन ढक्कनों को बंद कर दो, आना खत्म। यानी कि आप सिर्फ लोहा नहीं हटा सकते, इसके अंदर आप लोहे से हटके जो चीज आपको परेशान कर रही है वो भी आप नॉच आउट कर सकते हो। अच्छा, इसके अंदर आपको 3 तरह से टोन का टारगेट आइडेंटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, यानी कि आपके आयरन के ऑब्जेक्ट पे आपको लोअर टोन, मीडियम टोन आपको जो आपके मिडिल लेवल के टारगेट होते हैं जैसे आपका गोल्ड, एल्यूमिनियम, कॉपर, जिंक, निकल, इन पे आपको मीडियम टोन देखने को मिल जाएगी। और हायर टोन आपके हाई कंडक्टिव ऑब्जेक्ट यानी कि स्टील और सिल्वर के लिए आपको सुनने के लिए मिल जाएगी। तो चलिए आज इसकी हम अनबॉक्सिंग करेंगे और बताएंगे इसके अंदर खासियतें क्या क्या है और कैसा है ये मशीन। इसका एयर टेस्ट भी आपको मैं दिखाऊंगा। तो देखिए अब मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। इसका सबसे पहले बताऊंगा बॉक्स के अंदर क्या क्या निकलता है हमारा, और दूसरी चीज है फिर इसका एयर टेस्ट भी बताऊंगा, कैसे चलाना है, कैसे आपको नॉच लगाना है, कैसे क्या करना है, सारी बातें आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए बॉक्स को खोलते हैं। सबसे पहले ये हमने बॉक्स खोला भाई। बॉक्स खोलने के बाद सबसे पहले हम निकालते हैं इसके अंदर का पूरा सामान जो भी आया हुआ होगा। जैसा कि आप देख सकते हो ये मैंने पूरा बॉक्स निकाल लिया और बॉक्स के अंदर अभी कुछ भी नहीं, खाली हो चुका। इस बॉक्स को तो मैं रख देता हूँ साइड में, जिससे कि आप लोग अच्छे से देख सको कि इसके अंदर आया क्या क्या है। काफी शानदार पैकिंग में आई है मशीन फिलहाल में। तो ये इसका ओनर मैनुअल है, इससे आप सीख सकते हैं, इसको पढ़ो भाई, इसको समझो कि ये ओनर मैनुअल क्या कहता है, कब कौन सा फंक्शन लगाना है, सारी बातें इसके अंदर लिखी आती हैं। जैसे कि आयरन, एल्यूमिनियम 5 सेंट, एल्यूमिनियम, जिंक, कॉइन, हर तरह से आपको पता लगेगा कि किस तरह से आपको ये चीज को ऑपरेट करना है। चलिए और देखते हैं इसके अंदर क्या आता है। सबसे पहले तो हमारी इसमें एक बड़ी शाफ्ट आई है जो कि आपको असेंबल करते टाइम काम आएगी, जिसमें आप कॉइल लगा सकते हो। और बहुत ही अच्छी पैकिंग में भेजी है कंपनी ने। 8 इंच की इसमें कॉन्सेंट्रिक कॉइल आती है, जो कि आपके ट्रैकर 4 में भी आती थी। ये 8 इंच की कॉन्सेंट्रिक कॉइल है जो कि वाटर प्रूफ होती है आपकी। और ये वाटर प्रूफ कॉइल है, यानी कि कॉइल आप पानी में डुबा के चला सकते हो। मशीन को पानी में बिल्कुल नहीं डुबाना, मशीन की वारंटी हो जाएगी खत्म। कॉइल को आप डुबा के चला सकते हो। अगर वारंटी से रिलेटेड कोई समस्या है तो इससे पहले जो मेरा वीडियो था, मतलब एक वीडियो और छोड़ के दूसरा वीडियो था, उसके अंदर मैंने पूरी बातें बताई हैं किस तरह से आप वारंटी क्लेम कर सकते हो। तो चलिए और आगे देखते हैं क्या क्या है इसके अंदर। अब है मेन यूनिट। ज्यादा ही जम के पैक करके भेजा कंपनी ने। ये बॉक्स भी खाली हो गया।
ये मेन यूनिट के साथ आपको ओनर्स मैनुअल देखने को मिलेगा और मेन यूनिट देखने को मिल जाएगी। चलिए तो मैं इसको खोल के आपको असेंबलिंग वगैरह सिखाता हूँ, आप देखते जाए। अभी आपने देखा मैंने इसको असेंबल कर लिया। असेंबल करने का प्रोसेस कुछ नहीं है, ये आपकी रॉड आती है, जैसे ये बटन दिया हुआ है, ये आपका दबाते बाहर हो जाता है। इसको आप दबा के भाई अपने हिसाब से हाइट पे एडजस्ट कर सकते हो, जैसी आपको हाइट चाहिए उस हिसाब से आप चाहो तो कर सकते हो। अभी मैं इसको सबसे छोटा कर रहा हूँ, क्योंकि भाई ज्यादा लंबाई मेरे को चाहिए नहीं। और ये कॉइल आपको भाई स्क्रू नट आप डायरेक्ट कॉइल में फंसा के और स्क्रू नट डाल के लॉक कर लेना, तो ये आपका लॉक हो जाएगा। चलिए अब इसको मैं ना असेंबल तो कर चुका हूँ, आपको बता देता हूँ कि इसकी केबल कैसे लगाते हैं अपन। सबसे पहले केबल में ये देखना आपके ये पॉइंट जो बना आ रहा है, जो ये पॉइंट बना आया, ये पॉइंट सबसे मेन होता है। और इधर पे भी आप ये देख लेना कि ये जो साइड का पॉइंट बना है ये मिला लें आप, नहीं तो केबल के आप क्या है तोड़ बैठेंगे, और वो मैं नहीं चाहता आप तोड़ें, क्योंकि डैमेज की कोई वारंटी नहीं होती। इस तरह से बड़े प्यार से आप इसको लगा लेंगे। अब बारी आती है इसके अंदर बैटरी कौन सी डालते हैं हम डालेंगे इसके अंदर 2 9 वोल्ट की बैटरी। वैसे ये अभी चाइनीज डाल रहा हूं मैं, आप लोग ज्यादातर कोशिश ये करना अगर कहीं ना मिले तो इनका यूज करना, और अगर मिल जाए तो एवर रेडी या ड्यूरासेल की ही लेना, चाहे आप ऑनलाइन मंगा लेना। क्योंकि भाई ये बैटरियां कई बार डिस्चार्ज आती हैं, और कई क्लाइंट नई की नई लेके भी आएंगे ना ये बैटरीज, ये वाली जैसे मैंने भी अभी नई की नई खोली है, अभी रैपर में से ही निकाली है, तो ये भी डिस्चार्ज आती है, कई बार मशीन चालू नहीं होती, तो ये चीजों का ध्यान रखना। तो यह है हमारा बैटरी कंपार्टमेंट, जैसा आपको दिख रहा होगा, ये हम खोल लेते हैं। ये हमने बैटरी कंपार्टमेंट का कवर निकाल दिया। अब देखिए इसके अंदर आपको इस तरह से 2 ये देखने के लिए मिल जाएंगे। इनमें क्या करना है आपको प्लस और माइनस देख के बैटरियों को भाई फंसा लेना है। जिस तरह से ये मैंने एक फंसा ली है, और इनका खींचातानी बिल्कुल भी नहीं करना है, बिल्कुल आराम से करना, क्योंकि ये मेन चीज होती है। और ये मैंने दोनों लगा लिए हैं, ठीक है ना। देखिए मैंने एक अंदर कर दी है, दूसरे का भी मैं वायर उस तरफ को रख के और अंदर को कर दूंगा। अब ये वायर है इसको साइड में कर देता हूँ। ठीक इस तरह से आपको ये कर लेना है, और इसी तरह से आप ये लगा सकते हैं। और उसके बाद आप अपना कवर जो है वो भाई लगा देंगे। तो ये इस तरह से हमारी मशीन पूरी तरह से आपकी जो है तैयार हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पे मशीन चालू करने से पहले मैं आपको कुछ चीज दिखाता हूँ। यहाँ मेरे पास कुछ टारगेट है, आइए देखिए समझिए ये टारगेट है क्या क्या। सबसे पहले मेरे पास एक एल्यूमिनियम की फॉइल है, गुटके की पन्नी, जो ज्यादातर भारत में परेशान करेगी आप लोगों को। क्यों करेगी? क्योंकि ये भी एल्यूमिनियम से बनी होती है भाई। गुटके की पन्नी हो, एल्यूमिनियम की रैपिंग पेपर हो, तो ये एल्यूमिनियम है, ये भी मेटल है, भले पतली परत में है, तो ये चीज आपको सबसे ज्यादा परेशान करेगी। ये भी मेरे पास है। कॉपर की एक प्लेट है, कॉपर का एक कॉइन है, जैसा आप देख सकते हो एंटिक है, कॉपर का कॉइन है। उसके बाद एक रिंग है जो कि गोल्ड की बनी हुई है 18 कैरेट में। उसके बाद आप देख सकते हो सिल्वर कॉइन है, हल्का फुल्का है, काफी हल्का है, बहुत ही लाइट वेट है, सिल्वर कॉइन है, मुश्किल से होगा ये 1 से 2 ग्राम के लगभग। उसके बाद आप देखोगे निकल कॉइन है मेरे पास। निकल से हटके देखिए आप, निकल में ही आपको 5 का मिलेगा, लेकिन अलग तरह का जो होता है। ठीक, इससे हटके सिल्वर रिंग है और स्टील है जैसा आपको दिख रहा है, और इससे हटके आपको लोहा भी देखने को मिलेगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ करना क्या है। ये मशीन है, सबसे पहले इसको समझने की कोशिश करना। सबसे पहली चीज आपको ये समझना है कि इसमें 4 तरह का भाई आइडेंटिफिकेशन मार्किंग दी गई है। 4 तरह की कैसी? आयरन यानी कि लोहा का मार्किंग आपकी यहाँ आएगी, एरो बनाया जाएगा। एल्यूमिनियम, जिंक। अब ये जो एल्यूमिनियम और जिंक लिखा है ना, इसी बीच में आपका यहाँ से लेके और यहाँ तक आपका प्योर गोल्ड भी आएगा, कुछ एल्यूमिनियम भी आएगा पतला वाला, और जो हैवी एल्यूमिनियम और हैवी गोल्ड का जो टारगेट होते हैं वो कभी कभी इस रीडिंग पे भी आपको आना शुरू हो जाएंगे। यानी कि हमारा जो गोल्ड और एल्यूमिनियम का सेगमेंट है उसमें जिंक भी आएगा हमारा, और आपका एल्यूमिनियम भी आ जाएगा। अब ये जो सेगमेंट बना हुआ है ना, इसमें आपका निकल, कॉपर, जिंक, ये तीनों चीजों के लिए स्पेशली होता है, जो कि हैवी होगा, यानी कि फुल्ली,
यानी कि कैरेट जो होता है ना पूरा का पूरा हैवी होगा उनका, तो वो इस सेगमेंट में आके आपको गिरेगा। और अगला सेगमेंट जो कॉइन बना रखा है ये हाई कंडक्टिव ऑब्जेक्ट के लिए, यानी कि हमारा ये जो कॉइन मोड है, ये आपका जो कॉइन का मार्किंग दी है इन्होंने, ये आपका सिल्वर जो कॉइन आएंगे वो ज्यादातर यहाँ आके आपको हिट करेंगे। तो ये 4 तरह से आप समझ सकते हो कि भाई हमारा लोहा यहाँ है, हमारा गोल्ड यहाँ से यहाँ तक आ जाएगा, इसी बीच में हमारा कुछ एल्यूमिनियम आ जाता है, यहाँ पे हमारा कॉपर जिंक निकल आ जाएगा, यहाँ पे स्टील हमारा सिल्वर आ जाएगा। और कई बार, क्योंकि ये मशीन है ऑटोमेटिक ग्राउंड बैलेंस वाली, कई बार मिनरल्स की रीडिंग भी हाई पे आके आपको हिट करेगी। और कई बार अगर आप लोहा बंद भी कर दोगे तो कई बार आपको लोहा भी कहीं पे भी आके हिट कर सकता है। लेकिन इसमें टोन आईडी दी है लोहे को सेपरेटली सुनने के लिए। अब वो कैसे सुन सकते हो वो भी मैं आपको बताऊंगा, तो आपको अलग समझ में आ जाएगा कि जंग खाता हुआ लोहा, भले हमने लोहा बंद कर दिया लेकिन जंग खाया हुआ है तो भाई ये हाई रीडिंग पे आया लेकिन कटते साउंड के साथ आएगा। तो साउंड पे हमेशा मेटल डिटेक्टिंग पे ध्यान रखना। अब ये हमारा ऑन और ऑफ का बटन है। अब देखिए जितने लोगों को ट्रैकर 4 चाहिए था ना, आते से खत्म हो गया। मैनुअल मशीन थी, अब ये क्विक सिल्वर है, ये डिजिटल स्क्रीन में है, पूरी मशीन वही की वही है, सब कुछ वही है। लोगों को ये लगा जो वाटर मार्किंग आई थी ना जो फोटोज के अंदर, आपने देखा होगा 8 इंची कॉइल में इसकी वाटर मार्किंग 4 फीट डली हुई थी और जबकि ट्रैकर 4 की 5 फीट डली हुई थी। वो क्यों है? क्योंकि ये डिजिटल स्क्रीन में है। इसका मतलब ये नहीं है कि ये 5 फीट नहीं जाएगी, हो सकता है ये 5 फीट चली भी जाए और हो सकता है उससे भी ज्यादा चली जाए, क्योंकि डिजिटल स्क्रीन में है, लेटेस्ट डिटेक्टर है, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से लैस है। तो अभी कंपनी इसकी एकदम से डेप्थ नहीं बताएगी आपको, ये चीज ध्यान रखना। बाकी ये है कि आप लोग डेप्थ सोचते हो, यहाँ ये सोचना कि पूरा का पूरा आपको सेगमेंट देखने को मिलेगा, यानी कि डिजिटल स्क्रीन, कचरा कम निकालोगे, अच्छी चीजें ज्यादा निकालोगे। तो चलिए देखते हैं, ये हमारा ऑन का बटन है, ये हमारा ऑन का बटन है। हम इसको एक बार प्रेस करेंगे तो देखिए आपका मशीन हमारी हो गई है ऑन। ये हमारा बैटरी इंडिकेशन भी दिखेगा आपको। ये हमारा ऑफ का बटन है, हम इसको एक बार प्रेस करेंगे हल्के हाथ से बंद हो जाएगी, हल्के हाथ से दबाएंगे मशीन हमारी ऑन हो जाएगी। अब यहाँ पे देखिए आप सारी चीजें आपको दिख रही होंगी, आयरन, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम कॉइन, ठीक है। अभी इसमें अपन ने कुछ भी सिलेक्ट नहीं किया। अब ये जो हमारा डेप्थ सिलेक्ट लिखा है देखिए, अब हम इसको बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, यानी कि यही हमारा सेंसिटिविटी के भी काम आएगा। ये हमारी सेंसिटिविटी आप समझ सकते हैं। शालो यानी भाई शालो टारगेट जो कि ऊपर पड़े हुए टारगेट होते हैं। मीडियम यानी कि बीच के टारगेट जो थोड़े मीडियम लेवल पे होंगे। डीप यानी कि गहरे पे पड़े हुए टारगेट। तो हम तो ज्यादातर आपको पता ही है कि डीप मोड पे चलाने वाले हैं सब लोग, क्योंकि हमारे भारत में तो एक मानसिकता है ना कि ऊपर पड़ी हुई चीज कभी गाड़ता नहीं है कोई, लेकिन गलत है दोस्तों। ऊपर पड़ी हुई चीजें छूटती भी तो हैं, गिरती भी तो हैं। तो कोई भी मोड पे आप लगा सकते हो भाई, आप अपनी सेंसिटिविटी को किसी भी तरह से एडजस्ट कर सकते हो। यानी कि यहाँ जो डेप्थ सिलेक्ट दिया है इसको आप सेंसिटिविटी मानिएगा कि ये आपका सेंसिटिविटी बार है। आप शैलो, मीडियम, डीप जो भी चाहें वो लगा सकते हैं। डीप लगाओगे तो मशीन भाई और अच्छे डीपली वर्क करेगी, सेंसिटिविटी आपकी मशीन की अच्छी तरह से रन होगी। लेकिन कई बार आपको जब ये दिक्कत देने लगे मिनरलाइज ग्राउंड पे तो क्या करना, कम कर लेना यार, नहीं भूल जाओ, कम इसलिए कर लेना क्योंकि टारगेट आप छोड़ोगे नहीं, ठीक, और मिनरल्स को अच्छे से मशीन हैंडल करेगी। तो अभी हम ऑफिस में हैं फिर भी मैं डीप मोड लगा रहा हूं। अब ये देखिए आपका टारगेट रिजेक्ट, ये देखिए एक बार दबाने में आयरन आपका बंद, दूसरी बार दबाने में आपका एल्यूमिनियम जिंक बंद, तीसरी बार दबाने में आपका फिर से और बंद हो गया और ये तीनों गायब। अब मेरे को मान लो कोई चीज ने परेशान करा या मैं सोचूं कोई चीज मेरे को परेशान कर रही तो मैं उसको हटाऊंगा कैसे, लाऊंगा कैसे, ये सारी चीजें मैं इसके अंदर आपको दिखाने वाला हूं। तो चलिए देखते हैं इसका एयर टेस्ट का किस तरह से ये वर्क कर रहा है और कितना कर रहा है। तो मशीन भाई मीडियम मोड पे है, ऑन कर ली हमने, मीडियम पे लगा दिया है। कोई भी मेटल हमने अभी देखिए रिजेक्ट नहीं करा, अभी कोई भी मेटल हम रिजेक्ट नहीं कर रहे हैं, हमारे सारे मेटल खुले हुए हैं। चलिए देखते हैं मशीन कैसा वर्क करती है। ये सेटिंग पे एयर टेस्ट लेते हैं। आपने देखा मैंने मशीन असेंबल कर ली मीडियम, यानी कि मैं एक बार फिर से दिखा दूं, नहीं आप लोग बोलोगे, कुछ लोग तो बताते नहीं है लेकिन मैं सेटिंग जरूर दिखाऊंगा आपको। देखो मीडियम पे लगा रखा है, सेंसिटिविटी अभी हमने हमारी घटा रखी है, ठीक है। और अब हम इसको रखने वाले हैं, यानी कि हम इसको भाई एयर टेस्टिंग के लिए हमने रख दिया है। अब आप यहाँ पे देखिएगा, सबसे पहली चीज आयरन ऑब्जेक्ट, यह है आयरन का ऑब्जेक्ट। यहां पे सबसे मेन चीज सुनिएगा, साउंड।
ये आपको कटता हुआ सुनाई देगा। मैं इसको लगा देता हूं जिससे आप और अच्छे से सुन सके साउंड को। देखिए पहले से ही कटता हुआ साउंड इस मशीन के अंदर है लोहे की चीज पे, यानी कि अगर हम लोहा हटाना चाहते हैं हटा सकते हैं। वो मैं बंद करके भी दिखाऊंगा कि ये किस तरह से हटेगा, लेकिन साउंड हमें पहले ही सुनाई दे रहा है तो हमें हटाने की क्या जरूरत है। कट रहा है। चलिए ये तो हो गया फेरस टारगेट। अब आते हैं हम नॉन फेरस टारगेट। सबसे ज्यादा परेशान करने वाली चीज गुटके की पन्नी। इस पे ध्यान रखिएगा, बहुत परेशान करती है, लेकिन मशीन के अंदर खासियत देखिएगा। देखिए अभी इसमें कोई भी आयरन रिजेक्शन मैंने ऑन नहीं किया। एल्यूमिनियम टारगेट है, नॉन फेरस टारगेट है, जबकि ये अच्छे से बताना चाहिए, यानी कि नॉन फेरस पे आना चाहिए। लेकिन ये इतनी एडवांस मशीन है, काट रही है इसको। देखिए देखिए कटता साउंड देखिए, देखिए कई बार काट रही है। देखिए बिना आयरन रिजेक्शन के कई बार काट रही है, यानी आप समझ सकते हो कि ये फॉइल है। ये एडवांस फीचर डाला गया कि ताकि आगे से फॉइल जो है ना रिजेक्ट कर सके डिटेक्टर पहले से ही। ये देखिए ठीक। अब ये हो गया हमारा नॉन फेरस का टारगेट। अब अगले टारगेट पे आते हैं हम। कौन सा चुने? चलिए गोल्ड की अंगूठी चुनते हैं। 18 कैरेट, थोड़ा कॉपर मिला रहता है। जो आप बोलते हो ना सर 5 किलो गोल्ड, 10 किलो गोल्ड, फलाना गोल्ड, ढिकाना गोल्ड। गोल्ड की क्वालिटी क्या है? क्वालिटी 18 कैरेट कॉपर मिला हुआ है। अब ये ज्वेलरी है, अंगूठी है। देखिएगा 2 ग्राम की 3 ग्राम की अंगूठी है लगभग। अब आप इसको देखिएगा गौर से। और यहाँ पे रीडिंग देखिएगा, सबसे मेन चीज जो मैं अब आपको दिखाऊंगा। देखिएगा जब मैं अंगूठी चलाता हूं तो इस पे रीडिंग क्या आती है, देखिएगा अच्छे से। ये आपका कहाँ हाई रीडिंग तीसरे नंबर पे आके हिट कर रहा होगा, जबकि मैं यहाँ खड़ा हूँ फिर भी मैं आपको यहीं से बैठे बैठे बता रहा हूँ क्यों कर रहा है। क्योंकि इसके अंदर जो है ना कॉपर मिला हुआ है। प्योर गोल्ड होता तो ये प्योर रीडिंग पे आके हिट करने लगता। तो यहाँ पे ये चीज सबसे बड़ी है जो आप लोगों को समझना चाहिए कि क्वालिटी ऑफ मेटल क्या कहती है, कोई भी डिटेक्टर हो दुनिया का। अब चलिए अगली चीज पे मैं इसका आपको डेमो दिखाता हूँ। अगला मैं क्या लूं? एक कॉपर कॉइन। पुराना है। अब पुराने का मतलब ये नहीं है कि सर ये पुराना मैंने गाड़ के देखा था वो तो इतना नहीं पकड़ रहा। पुराने का मतलब है ये तो फ्रेश मेटल है ना, कितना ही पुराना हो इसमें कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड नहीं बन सकती। क्यों? जब तक ये गड़ा नहीं रहेगा कई सालों तक, तब तक ये नया ही माना जाता है। तो कॉपर कॉइन है। अब हम इसको देखेंगे। देखिए दूरी भी देखिए, इधर आगे बगल में आओ जी। जरा सा टारगेट है, फ्रेश मेटल का है। लगभग 7 से 8 इंच के लगभग इसको पकड़ रहा, यानी कि इतने से कॉइन को 7 से 8 इंच पकड़ रहा है। तो यही कॉइन अगर बरीड होता कई साल तक तो लगभग इसको 15-16 इंच पे भी डिटेक्टर डिटेक्ट करेगा, यानी कि आपका 1.5 फीट तक इतने से एक सिंगल कॉइन को भी डिटेक्ट कर सकता है। अब भाई पहले के टाइम में भी कॉइन गिरते थे, आज के टाइम में भी गिरते हैं और हमेशा के टाइम में गिरते रहे। चलिए अगली चीज चेक करते हैं। कॉपर प्लेट। ये कॉपर की प्लेट है। कॉपर का साउंड सुनिए आप। ये प्योरिटी वाले टारगेट का साउंड है। जैसे ये प्योर मेटल से बनी हुई कॉपर शीट है तो प्योरिटी में प्योर साउंड के साथ सुनिए आप। मीडियम पे लगा है हमारा और फिर भी डेप्थ काफी अच्छी ले रहा है फ्रेश मेटल में। देखिए आप, देखिए आप दूरी खुद देखिए आप अपने हिसाब से। लगभग 1.5 फीट के आसपास आ रही है। अब देखिए इससे हटके स्टील प्लेट, छोटी सी कटोरी, स्टील की टारगेट। ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको डायमेंशन भी समझाऊंगा। ये देखिए डायमेंशन, डिटेक्टर को इस चौड़ाई से मतलब होता है, लेकिन अभी मैं इस डायमेंशन पे जाऊंगा तो सिर्फ ये इतना ही डायमेंशन पकड़ेगा। देखिएगा इतने डायमेंशन पे कट जाएगी। ये देखिए डेप्थ घट गई, डायमेंशन नहीं मिल रहा ना। शेप ऑफ मेटल अब जो मैं आपको समझा रहा हूं। अब डायमेंशन होगा इसका चौड़ा। यहां तक पकड़ रहा था, अब देखिए चौड़े डायमेंशन पे। देखिए चौड़े पे कहां पड़ रही, अभी यहां पकड़ रहा था ये यहां, लेकिन अब चौड़े पे
देखिए कहां तक पकड़ रहा, देखिए कमलेश जी इंच टेप उठाना, मीडियम लेवल पे कितनी आ रही है इसकी डेप्थ, लो पकड़ो बोलो, देखो इधर आ गुनेश जी, इधर देखा, इंच टेप पे दिखाना, इधर को सीधा रखो, इसको सीधा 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 रखो, दिखाओ इधर इंच टेप पे दिखाओ गुनेश जी, 18-19। तो जैसा आपने देखा 18 से 19 के लगभग ये आके हिट कर रहा है, मतलब इतनी बड़ी प्लेट आपकी 19 इंच पे आके हिट कर रही है, यानी 1.5 फीट के आसपास आ रही। अब अगर ये ग्राउंड में गड़ी होगी तो क्या फैक्टर इफेक्ट करेंगे? गुनेश जी आप मत समझो, आप इधर इस पे ध्यान दो वीडियो पे। भाई गुनेश जी का भी ध्यान उसी चीज पे आ गया था, हंसो मत यार, आ जाता है, गुनेश जी भी अच्छे से समझना चाहते थे। तो यहाँ पे ये है समझने वाली बात। अब यही प्लेट कौन से ग्राउंड पे गड़ी है? काली मिट्टी में गड़ी है, नॉर्मल डेप्थ के हिसाब से चलेगा। लाल मिट्टी में गड़ी है, थोड़ा कम हो जाएगी डेप्थ, लेकिन सेंसिटिविटी कम है तो थोड़ा बड़ी टारगेट होगा तो वैसे भी बढ़ जाएगी। यहाँ पे ये कई सारे फैक्टर होते हैं जो आपको इफेक्ट करेंगे, ध्यान रखना मेरी बात। अब मैं आपको दिखाऊंगा सिल्वर रिंग पे। साउंड पे ध्यान रखना, डिटेक्टर कोई भी हो साउंड से चलता है, विदाउट साउंड आप लोग ऑपरेट नहीं कर पाओगे। जैसे ये है, काट रही है, एल्यूमिनियम फॉइल पहले से कट रही है, लोहा है, साउंड सुनो कट रहा है, मीडियम लेवल का ऑब्जेक्ट है कॉपर प्लेट, देखो कितना प्यारा साउंड आ रहा है। हायर कंडक्टिव ऑब्जेक्ट है, देखो हायर रीडिंग वाला आ रहा है। जैसे ये हायर कंडक्टिव ऑब्जेक्ट है, देखो इसका साउंड बिल्कुल ही अलग है। तो 3 तरह से सेगमेंट बटे, 3 तरह से आप लोग समझ सकते हो। गोल्ड है, सिल्वर है, एल्यूमिनियम है, कॉपर है, जिंक है, निकल है, क्या है? 1 रुपए का सिक्का निकल, सबसे बेकार कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, इसको समझना। ये देखो 1 का है, अब आप लोग बोलोगे ये भी तो सिक्का है, निकल का है भाई, निकल का सिक्का ज्यादा नहीं पकड़ेगा। क्यों नहीं पकड़ेगा? निकल है, बैड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी। अगर ये बरीड होगा यहां तक पकड़ रहा तो यहां तक आ जाएगा, लेकिन वहीं अगर हम मान लो कॉपर ही लेते हैं तो कॉपर भी बहुत आगे तक पकड़ेगा। ये छोटा सा हम सिल्वर भी लेते हैं, निकल वर्सेस सिल्वर, निकल यहां तक है, ये आपने देखा यहां तक है। अब देखिए सिल्वर, देखिए उससे आगे आ रहा है, जबकि सिल्वर बहुत हल्का फुल्का है, बिल्कुल लाइट वेट में है और ये भारी है, जबकि ये बड़ा है, ये छोटा है, चौड़ाई में भी बड़ा है, ये छोटा है। लेकिन ये सिल्वर है गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी और ये निकल है बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। तो यहाँ पे मेटल कौन सा है वो भी मायने रखता है जब हम बरीड टारगेट ढूंढते हैं। तो दोस्तों क्विक सिल्वर बाउंटी हंटर का, अब अगर आप डेप्थ की बात करो तो मीडियम लेवल पे आप डेप्थ देख लो, खूब आराम से आप इससे 2.5 से 3 फीट की आराम से नॉर्मल डेप्थ निकाल सकते हो। और बरीड पे आप आराम से 4 फीट, जो मैं बोल रहा हूँ, आराम से आप 4 से 5 फीट ले जाओगे। तो ये चीज याद रखना। यहाँ मेरा मकसद था आपको गहराई, लंबाई, चौड़ाई बताना नहीं, यहाँ मेरा मकसद था आपको ये सिखाना कि टारगेट आइडेंटिफाई आप कैसे कर सकते हो, लोहा कैसे आइडेंटिफाई करोगे, एल्यूमिनियम कैसे आइडेंटिफाई करोगे, गोल्ड कैसे आइडेंटिफाई करोगे, अब भाई प्योरिटी क्या होती है मेटल की वो भी आइडेंटिफाई कैसे करोगे। तो ये मेन मकसद था इस वीडियो का, तो समझे हो गया। अब इस मशीन में मैं आपको लोहा बंद करके दिखाऊंगा। देखिए गुनेश जी, अब मैं इस पे रिजेक्ट लगा रहा हूँ, लोहे पे दिख रहा है आपको, ये मैंने लोहे पे रिजेक्ट इस मशीन में लगा दिया। अब देखिए कमलेश जी, लोहा दिखाओ सामने, खत्म, एक बार रिजेक्ट लगाने में ही खत्म। अब मैं उसको दोबारा से खोलूंगा, देखिए फिर से मैं मशीन उठाऊं, ये रिजेक्ट लगा हुआ था, ये मैं दोबारा से इसको खोल दिया, तो देखिए दोबारा से ये लोहा जो है कटने लगा, साउंड आने लगा। ये है इसके फंक्शन। सिंपल मशीन है, ऑपरेट आप कोई भी हो, शुरुआत कर रहे हो एज ए बिगनर ले सकते हो, 30,000 से शुरू कर सकते हो। काफी एडवांस डिटेक्टर है, डिजिटल स्क्रीन में और काफी अच्छे फंक्शनों के साथ आया है। अभी तक के डिटेक्टरों में हमें दिक्कत होती थी, एल्यूमिनियम फॉइल में कटता साउंड कई बार बरीड पे नहीं मिल पाता था, लेकिन यहाँ आप रिजेक्शन भी मत लगाना, यानी कि आयरन भी मैंने ऑफ नहीं किया तो भी इस पे कटता हुआ साउंड देगी। तो एडवांस फंक्शनों के साथ है। तो अभी तक जो ट्रैकर 4 को बोल रहे थे ना, तो वही ट्रैकर 4 से एडवांस मशीन है ये, क्विक सिल्वर बाउंटी हंटर का। 30,000 रुपए की मशीन है, 5 साल की वारंटी है। और अगर आपको लेना है तो कहाँ संपर्क करना है? सबसे पहले विश्को मेटल डिटेक्टर एंड इंजीनियरिंग इक्विपमेंट पे, और नंबर जो है ना स्क्रीन पे अभी लगाऊंगा थोड़ी देर बाद,
तो जैसा कि आपने देखा बाउंटी हंटर का जो क्विक सिल्वर आता है वो काफ़ी अच्छी मशीन है, ट्रैकर 4 से काफ़ी ऊपर है और सबसे बड़ी बात डिजिटल स्क्रीन में है और काफ़ी एडवांस फीचरों के साथ ये मशीन आ रही है। यदि आपको ये मशीन ख़रीदना है तो नंबर अब आपकी स्क्रीन के सामने लगा हुआ आ रहा है, तो विस्को मेटल डिटेक्टर एंड इंजीनियरिंग इक्विपमेंट पे आप संपर्क कर सकते हो। एड्रेस ऑफिस का आपके सामने लगा आ रहा है। यदि आप किसी और राज्य से हो यानी कि महाराष्ट्र, गोवा या फिर आप कर्नाटक से हैं तो अभी आपके लिए भी नंबर लगा आएगा स्क्रीन पे, जैसा कि आपकी आंखों के सामने नंबर लगा आ रहा है। ये हमारा दूसरा ऑफिस है जो कि कोल्हापुर सिटी के अंदर कोल्हापुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर जयसिंहपुर सिटी में खोला हुआ है। तो ये हमारी दूसरी यूनिट है, यहाँ पे भी आप संपर्क कर सकते हो, इस नंबर पे भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। बाउंटी हंटर क्विक सिल्वर ट्रैकर 4 का अपर मॉडल है और काफ़ी अच्छी मशीन है और काफ़ी अच्छा वर्क करती है। और सबसे बड़ी बात इसके अंदर जो फीचर्स आए हैं यानी कि जो टोन से आइडेंटिफिकेशन दिया गया है पहले से ही प्रीसेट कंपनी द्वारा, वो काफ़ी अच्छी चीज़ है, वो काफ़ी एडवांस फीचर हो जाते हैं। और सबसे बड़ी बात डिजिटल स्क्रीन आ रही है तो हमको कोई दिक्कत नहीं आएगी। सिंपल मशीन है काफ़ी। ऑपरेटिंग अगर आप शुरुआत कर रहे हो लेके तो 30,000 के इस डिटेक्टर से शुरुआत कर सकते हो। इसका MRP है 30,000 रुपये। अगर आपको लेना है तो आप मुझे भी संपर्क कर सकते हो। अब आपको करना क्या है, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, चैनल को कर लो सब्सक्राइब। क्यों कर लो भाई, मेटल डिटेक्टर का गिव अवे शुरू में ही बताया था। तो वीडियो कैसी लगी मेरे को ज़रूर लिखना है ना दोस्तों। बाकी मैं जोधपुर आ चुका हूँ, ये वीडियो आप लोगों के लिए आई है। अभी और वीडियो भी आप लोग देखने वाले हो, तो फिर मिलेंगे गाइस, गुड बाय।